So a very good morning to everyone. Till now we have done with the supply key definition completely. We have done with the place of supply and various types of supply. So that means an overall cluster of supply has been completed. But ma'am, supply is not only about domestic supply, it is also about export. It is also about import. Export of goods is also there, export of service is also there. Import of goods is also there and import of service is also there. For that, there is a different chapter that is known as export-import procedure. If I complete this export-import procedure, then I can say ki overall cluster of my supply got completed. Ki mera pura ki pura supply ka kya ho jayega chapter I will complete, overall cluster will get complete. So right now we are beginning with the export-import procedure wala chapter. Then we will be starting with the questions. Now, if in this class we complete export-import procedure, so today in the evening we will first revise from supply, then place of supply, various types of supply, and this import-export procedure. That means today evening, if we are successful in completing right now, that means it would be revision session today. Okay? Done? Then we will start with the questions. So, chalo, let us start with it. So it is the PDF that I have already shared to you. From that I am explaining what is import-export procedure. Sabse pehle it has been given what is export of goods. When I talk about export of goods, it is nothing taking goods out of India to a place outside India. Simple. Taking the goods from India to place outside India, that is nothing but your export of goods. It is nothing kuch isme naya samajhne ko nahi hai. But here, supply of goods where supplier is located in India and place of supply outside India deemed to be interstate supply. Ab yahan pe meko samajhna hai, yahan pe sari cheeze samajhne layak aati hai. As per them supply kya hai? As per them supply is simply export क्या है? Export का सिंपल मीनिंग है when supplier किधर होना चाहिए? The supplier to be in India and place of supply outside India. Simple term में supply to be in India and place of supply मेरा outside India होगा, then I can say it is export. अब एक्सपोर्ट में कैन आई से दिस कि जब ये सप्लायर प्लेस ऑफ सप्लायर दोनों क्या है इन डिफरेंट कंट्री हो गए तो यहाँ पे जब हमने इंटर स्टेट सप्लाई का डेफिनेशन किया था इन इंटर स्टेट सप्लाई व्हाट वाज द लोकेशन ऑफ रिसिपिएंट एंड प्लेस ऑफ सप्लाई इफ बोथ आर इन टू डिफरेंट स्टेट तब भी इसको इंटर स्टेट बोला था तो इट इज नॉट टू डिफरेंट स्टेट यहाँ तो रिसिपियंट इज इन डिफरेंट कंट्री एंड सप्लायर कहाँ है डिफरेंट कंट्री में पढ़ लो अच्छे से लोकेशन ऑफ रिसिपियंट एंड प्लेस ऑफ सप्लाई बोथ आर इन डिफरेंट कंट्री अच्छे से रीड दिस डेफिनेशन इंटर स्टेट सप्लाई में वी हैव टू चेक लोकेशन ऑफ रिसिपियंट एंड प्लेस ऑफ सप्लाई इतना हिंट देने के बाद भी तुमको याद नहीं आ रहा लोकेशन ऑफ सप्लायर आएगा ना लोकेशन ऑफ सप्लायर इतना क्लियर हिंट दे रही हूँ अच्छे से पढ़ लो मत करो ऐसा ये दूसरी बार यही मैं कर रही हूँ तुम्हारे साथ डोंट डू सच काइंड ऑफ थिंग इफ लोकेशन ऑफ सप्लायर एंड प्लेस ऑफ सप्लाई दोनों अलग कंट्री में है तो भाई दोनों अलग कंट्री में है देन ऑल्सो इट इज वॉट इंटर स्टेट सप्लाई इसका मतलब वेदर इंडिया में डिफरेंट स्टेट्स में हो या फिर टू डिफरेंट कंट्री में हो कॉमन थिंग इज दिस इज इंटर स्टेट सप्लाई ये तो बहुत सिंपल सी चीज है दैट यू वुड अंडरस्टैंड तो अभी दिक्कत कहाँ आती है दिक्कत ये आती है जब मैं बात करती हूँ एससीजेड से कि एससीजेड जो एरिया है एससीजेड का एरिया
इंडिया में नहीं माना जाता है. इट इज कंसिडर कि इवन इट इज इन द जियोग्राफिकल लोकेशन ऑफ इंडिया, बट इट इज अज्यूम कि एसईजेड क्या है, एक फॉरेन स्टेट है, फॉरेन कंट्री है, फॉरेन एरिया है, ऐसा डीम्ड है. दिस इज जस्ट अ डीमिंग थिंग. तो ऐसे केस में इफ डोमेस्टिक एरिया से अगर एसईजेड में मैं कुछ एक्सपोर्ट करूंगी, इफ आई एम सेलिंग समथिंग, या फिर एसईजेड से डोमेस्टिक एरिया में कुछ आएगा, तो माई क्वेश्चन ही उससे मैं एक्सपोर्ट कहूँ या फिर उसको सिंपली मैं ये कहूँ कि इट इज जस्ट एन इंटर स्टेट सप्लाई. समझ में आया? जब मेरा क्या हो रहा है, एसईजेड से डोमेस्टिक एरिया में कुछ आया या फिर डोमेस्टिक से एसईजेड एरिया में आई एम सेलिंग समथिंग, तो इट इज अ ट्रांजेक्शन बिटवीन एसईजेड एंड डोमेस्टिक टेरिफ एरिया एंड डोमेस्टिक टेरिफ एरिया और एसईजेड. इन सच अ केस इसे मैं क्या कहूँ, एक्सपोर्ट कहूँ या इसे सिंपली मैं कहूँ कि एक इंटरस्टेट सप्लाई है? क्योंकि अंडरस्टैंड, इफ आई से अरे सिंपली ये क्या है, इंटरस्टेट सप्लाई, मैं क्या बोल रही हूँ, सिंपली ये क्या है, इंटरस्टेट सप्लाई, तो इंटरस्टेट सप्लाई इज नॉट जीरो रेटेड सप्लाई. अब एटलीस्ट यू नो ना कॉन्सेप्ट ऑफ जीरो रेटेड सप्लाई क्या था. इंटरस्टेट, एवरी इंटरस्टेट सप्लाई इज नॉट अ जीरो रेटेड सप्लाई, वो लाइन तब भी की थी. And every zero-rated supply is an interstate supply. So if I consider SEZ to DTA, interstate, SEZ to DTA interstate है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो zero-rated होगा. और अगर मैं कहूँगी नहीं नहीं this is export, तो export तो always zero-rated है. So export क्या होगा? Zero-rated होगा. तो in such a case अभी ये सोचना पड़ेगा कि आई अंडरस्टैंड कि इंडिया में जब एक्सपोर्ट होगा और देर वुड बी इम्पोर्ट, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट इज इंटरस्टेट, दैट वी अंडरस्टूड, बट वेन दिस ट्रांजेक्शन इज बिटवीन एसईजेड एंड डीटीए, दैट इज डोमेस्टिक टेरिफ एरिया, वो तुम्हारा जीरो रेटेड है या फिर सिंपल इंटरस्टेट है, बिकॉज हर जीरो रेटेड इंटरस्टेट तो है ही. इज दैट क्लियर? डाउट क्लियर हुआ कि अभी हमको डाउट लगा, क्या क्लियरिफिकेशन चाहिए किस चीज का? वो पॉइंट क्लियर हो गया कि आई एम नॉट अंडरस्टैंडिंग कि डीटीए एंड एसईजेड सिर्फ इंटरस्टेट है, ओनली इंटरस्टेट, और इट इज जीरो रेटेड सप्लाई, एंड एवरी जीरो रेटेड सप्लाई बाई डिफॉल्ट इट इज वॉट इंटरस्टेड. अंडरस्टूड? चलो देखते हैं अभी आगे. सो मैम, इट इज अबाउट एक्सपोर्ट्स आर जीरो रेटेड, दैट वी हैव ऑलरेडी अंडरस्टूड कि एक्सपोर्ट क्या है तुम्हारा, एक्सपोर्ट ऑलवेज जीरो रेटेड होता है. Why zero rated? Because I get refund of taxes. Whatever I pay, I can take, either I can use letter of undertaking or I will pay the taxes and take the refund of taxes. क्या ये चीज़ हमने already discuss कर ली? Now, however, refund is not eligible in case goods exported out of India are subject to export duty. Now, all goods or service both availed of drawback. Now understand one thing, कि यहाँ पे बोल रहे हैं ऐसे तो export is a zero rated supply because either you can use letter of undertaking or you can pay the taxes and take the refund of the taxes that you have paid. ठीक है, but there are certain goods जिसपे specifically export duty impose किया है. Export duty मतलब you have to pay the taxes and that is not refundable. Why that has been smuggling होती है जिन चीजों की बहुत ज्यादा, देयर उनको वो एक्सपोर्ट ड्यूटी स्पेसिफिकली इम्प्लाई करते हैं. तो इन सच अ केस दैट इज नॉट अ जीरो रेटेड सप्लाई बिकॉज उस चेन में देयर इज टैक्स. ठीक है, सेकेंड, यू गेट ड्यूटी ड्रॉबैक. नाउ व्हाट इज ड्यूटी ड्रॉबैक? दैट इज द पार्ट ऑफ कस्टम. देयर इज अ चैप्टर ऑन ड्यूटी ड्रॉबैक दैट इफ यू पे द ड्यूटी यू विल गेट द ड्रॉबैक ऑफ द ड्यूटी, दैट मीन्स यू विल अगेन गेट बैक द ड्यूटी दैट यू हैव पेड. जो भी तुम ड्यूटी पे करोगे मैम, ये ड्यूटी क्या है? टैक्स. कस्टम में टैक्स नहीं बोलते, कस्टम ड्यूटी बोलते हैं. तो यहाँ पे अगर तुमने कुछ पे किया है ड्यूटी, तो यू विल गेट द ड्यूटी बैक. तो उधर भी तुम कस्टम में ड्यूटी ड्रॉबैक ले रहे हो, देन जीएसटी में यू वांट रिफंड ऑल्सो. तो इज इट पॉसिबल? दो चीजें पॉसिबल तो नहीं हो सकती. सो देयरफॉर इफ यू हैव ड्यूटी ड्रॉबैक या फिर स्पेसिफिकली एक्सपोर्ट ड्यूटी हैव बीन इम्पोज्ड, स्पेसिफिकली एक्सपोर्ट ड्यूटी have been imposed and such a case यहाँ पे zero rated नहीं. तो first of all ma'am, every export is zero rated? Yes ma'am. When every export is not zero rated, when you get duty drawback or
Second is specifically export duty have been imposed. Done? इतना अभी समझ में आया? Now, this is again nothing that we have done. Refund of integrated tax. Now they are linking it with the place of supply. ये अभी किसको लिंक कर रहे place of supply को and they are giving the chapter refund. But we cannot take that refund वाला chapter right now. Because this is already a linkage for the time being, I cannot take refund में क्या होता है, ठीक है? And when they will hold your refund, they will not give you your refund, ये वो point है. कि कब refund मिलेगा और कब कब वो तुम्हें refund भी नहीं देंगे, withhold करके रखेंगे, that is all about that. Now. Now, when it comes to provision shall apply in respect of zero rated supply of goods or service or both to special economic zone developer or special economic zone unit without payment of tax. Now, what is the meaning of this? The entire provision that we are doing ki agar tum kya karte ho, you do the export, normal export. Normal export mein you have two things, either take letter of undertaking, normal mein you have either take what? Letter of undertaking, or you can pay the taxes and take refund. What is it saying? The above provision apply in respect of zero rated supply of goods or service or both to special economic zone developer or special economic zone unit without payment of integrated tax. Can you explain me what is the interpretation of this line? ये line का interpretation क्या होगा? अच्छे से इसको रीडिंग करके बताओ व्हाट वुड बी द इंटरप्रिटेशन ऑफ दिस स्पेसिफिक लाइन. सप्लाई टू एसईजेड मींस इट इज आल्सो कॉल्ड जीरो रेटेड सप्लाई देयर आल्सो द डिफरेंस विल बी देयर. सो सप्लाई टू एसईजेड है ना, सप्लाई टू एसईजेड वेदर इट इज सप्लाई ऑफ गुड्स और वेदर इट इज सप्लाई ऑफ सर्विस यू कैन यूटिलाइज दिस that you can you should not pay IGST and you will get the kya main ye bol do ki why this kya bol sakte benefit has been given ya ye facility kyun de rahe ki if you supply to SEZ do not pay IGST tumko IGST payment karne ki zarurat nahi hai aisa kyun kahenge wo can I say ye zero rated hi hai. They are considering it zero rated, ना कि ये इसको interstate supply मान रहे simple. This is for sure. Zero rated is always an interstate supply. But every interstate supply is not zero rated. तो यहाँ पे इस अभी तक ये जो मैंने language पढ़ी, इस language से can I say कि they are trying to say कि if you supply to the special economic zone, that means you can choose this. Without payment of integrated tax, you can do the supply. और इसका interpretation मुझे ये लगता है कि then it should be considered as zero rated. इतना भी समझ में आया? अभी आगे इसको और समझते कि ऐसा actual में है या नहीं है. अब इसके लिए now we can come again to this. Registered person is required to furnish bond or letter of undertaking for the export of goods or service to the commissioner. Binding him to pay taxes along with the interest. So if you are a registered person, either you can choose ki I want a letter of undertaking. Theek hai? Whether it is for the export of goods or for the export of service. To whom you will give this letter of undertaking? To commissioner. And that is binding himself to pay tax along with interest. What is this binding to pay tax along with interest? Within a period of 15 days after the expiry of 3 months or further period as may be allowed by commissioner or service that is again 15 days after the expiry of 1 year. ये क्या बोलना चाह रहे? अभी तो बोला था tax pay करना मत. अभी तुम क्या बोल रहे थे? Do not pay the tax. फिर यहाँ पे क्या लिखा है? Binding himself to pay the tax along with interest. That is after the expiry of 3 months or further period
जैसे ही 3 months के 15 days में pay the taxes और interest and after the expiry of 1 year सिर्फ 15 days में हमको tax and interest pay कर देना. तो if it was without taxes and taxes तो अभी tax plus interest क्यों pay करने की बात कर रहे हैं. इंटरेस्ट पे करना टैक्स अलोंग विद इंटरेस्ट. ऑडिबल नहीं है, थोड़ा जोर से. टैक्स अलोंग विद इंटरेस्ट मैम. हाँ तो वही दे आर सेइंग कि इफ आफ्टर द एक्सपायरी ऑफ 3 months फिर 15 days के अंदर पे द टैक्सेस एंड इंटरेस्ट एंड इन केस ऑफ सर्विस आफ्टर द एक्सपायरी ऑफ 1 year पे टैक्सेस एंड इंटरेस्ट. अभी तक तो बात ये चल रही थी ना दैट जीरो रेटेड सप्लाइज विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स. You can file the letter of undertaking. Now why they are saying ki itna time nikal jaye to pay the interest and taxes? It is clearly written that if the export is not made, then exactly letter of undertaking. Suppose I want to export my book. ठीक है मुझे क्या करना है मेरा book export करना मेरा business ही book export करने का. Now I am having ऐसा थोड़ा ना जिस दिन मैं जा रही हूँ export करने के लिए the day I am going for the export उस वक्त थोड़ा ना तुम letter of undertaking लोगे कि चलो now it is packed now we are taking letter of undertaking. नहीं obviously advance में you would be taking letter of undertaking कि I suppose कि out of 170 books will be exported. इतना तो you would be having ना estimation कि out of इतना books इतना stock how much will be for the purpose of export. So instead of end time pe taking the letter of undertaking, can I take that letter of undertaking in advance? Yes, of course you can take. Now if within 3 months, suppose today I taken that letter of undertaking and within 3 months I am unable to do that export, nahi hua wo export, 70 in place of 70 it is only 50 ka export happen and 20 domestic area mein hi ho gaya, 20 done in domestic area. तो डोमेस्टिक एरिया तो सिंपली आइदर इंटरस्टेट और इंट्रास्टेट. डोमेस्टिक एरिया कैन ओनली आइदर बी इंटरस्टेट और इंट्रास्टेट. दो डिफरेंट स्टेट में किया तो इंटरस्टेट. उसी स्टेट में कर लिया तो इट वुड बी इंटरस्टेट. तो पे द टैक्सेस प्लस इंटरेस्ट. व्हाई? बिकॉज वी हैव वेटेड फॉर यू. हमने वेट किया था. सेकेंड रीजन एक्सपोर्ट तो नॉट डन. वी हैव डन द एक्सपोर्ट. वापिस क्या हो गया? रिटर्न हो गया. वो भी तो एक हो सकता है. हमने एक्सपोर्ट कर दिया फॉर द टाइम बीइंग ये एक्सपोर्ट हो गया. नाउ व्हाट मैम? विद इन 3 months वापस से ये मेरे पास ही आ गया. नाउ व्हाट? वी हैव वेटेड. यू सेड इट वाज एक्सपोर्ट बट ये तो री एक्सपोर्ट होके इंडिया में ही वापस आ गया. आर यू गेटिंग? री इम्पोर्ट होके क्या हो गया? इंडिया में ही वापस आ गया. इन सच अ केस ऑल्सो पे टैक्सेस प्लस इंटरेस्ट. पे अस अगेन बिकॉज इट वॉज अज्यूम कि इट इज एन एक्सपोर्ट. नाउ इट इज री इम्पोर्ट इन इंडिया. So from that date only, when you were liable to pay the taxes, from that date, when you were liable to pay the taxes, from that date pay along with interest. Are you getting? So it could be any condition. For example, I have given this book to him. जो भी वहाँ पे वो है मेरा recipient, I have sold all the books to that recipient outside India. Specification, whatever specification was given. Suppose he said कि instead of blue hair. I wanted green and I forgot. Blue का ही print दिया. उसका logo क्या था? Green and red. मैंने क्या किया? Blue and red. Now in such a case, is it as per the specification? No. Obviously he will return it back to me. So I have to pay taxes plus interest because you have utilized that goods not for the purpose of export. It is not now zero rated. Now it has been re-imported in India. Are you getting? For example. If we did not export, then there is no supply. Then why need to pay tax to the interest? Because you have given. जब तुम अभी आगे पढ़ोगे ना, even in your customs also, they will give some concessions too. ऐसा नहीं कि हर बार उनको pay करना होता. अभी इधर तो उन्होंने दिया है कि pay the taxes, tax plus interest. वहाँ पे concession भी दिया है. कहाँ पे? In custom. अब क्या है? तुमने यहाँ से export किया. Supply तो हुआ. Supply done. So when supply is done, that was supply na when you are exporting. वो तो supply है. तो at the time, उस वक्त तो तुम्हें tax pay करना ही चाहिए था ना. In general, अगर ये सिर्फ interstate होता, it is not export. तब भी तुम taxes तो pay करते. बाद में क्या होता? Whatever tax you would have paid, ITC utilize करते ना उसका. हम benefit तो देते ही तुमको.
Now, in such a case, when you have exported, we said, mat pay karo, letter of undertaking. But actual supply to hua tha na, after payment, aap ITC le sakte ho. But yahan pe kya hua, tum to phir pura supply kiya, wapis aage, tum net off kar rahe ho. Taxes ka flow to government tak gaya hi nahi na. Are you getting? What if the goods are not at all exported? If not at all exported, to iska matlab hai wo letter of undertaking phir cancel hoga. कि हमारा रह गया हाँ तब नहीं होता है ये तब है जब या तो तुम्हारा एक्सपोर्ट होके वापस आ गया या फिर इंडिया में ही डोमेस्टिक में यू हैव डन व्हाट तुमने सेल्स कर दिया तब तो हमको चाहिए ना बिकॉज यू आर नॉट यूटिलाइजिंग इट फॉर द पर्पस ऑफ एक्सपोर्ट इट इज अदर अदर देन दैट तुमने तो सेल तो कर दिया तब तो हमको टैक्स प्लस इंटरेस्ट चाहिए व्हाई सपोज करो ऑन 1 अप्रैल मैंने लेटर ऑफ अंडरटेकिंग दिया कब दिया 1 अप्रैल को लेटर ऑफ अंडरटेकिंग Now on 20th April, consider Abdul Dhyan yahan pe bhi. 20th April ko what I have done the supply. What I have done supply. But supply kahan kar diya? In India, interstate supply. Now they have 3 months ka time. A letter of undertaking is valid for 3 months. So in within the 3 months, they are not coming to you for every kind of, you know, calculation ke liye. After the expiry of 3 months, Within 15 days, I found ki maine kaha tha 100 will be exported. Out of that 30 to domestic area mein hi chala gaya. So at least for that 30 to tumko tax plus interest dena tha because there is a concept of time of supply. Jis din tumhara kya ho gaya, maan liya jaye time of supply means you are liable to pay the tax on date day. Ab tumhara liable ho gaya tha 20th April ko hi. But 3 months expire honge, uske baad we will do the calculation to 20th अप्रैल से टैक्स तो पे करना है विद इंटरेस्ट यू हैव टू पे अंडरस्टूड एक और बार समझते रुको इसको लेकिन ये एलओयू डोमेस्टिक में सब एप्लीकेबल नहीं होता दिस जस्ट एलओयू इज एक्सक्लूसिव जस्ट फॉर एक्सपोर्ट्स ना व्हाट जीरो ओके लेता लेटर ऑफ अंडरटेकिंग आज मुझे इतनी कम आवाज क्यों आ रही थी ये माइक लो ना तुम्हारा हेडफोन पे जो माइन पे माय व्हाट्स माय पॉइंट इज लाइक लेटर ऑफ अंडरटेकिंग इज प्योरली फॉर एक्सपोर्ट्स ना नॉट फॉर इंटरस्टेट सप्लाई लो डोमेस्टिक सप्लाई के लिए दैट इज नॉट एप्लीकेबल अब समझो सुनो दिस इज माय लेटर ऑफ अंडरटेकिंग ठीक है दैट इज स्मॉल लेटर ऑफ अंडरटेकिंग इन द लेटर ऑफ अंडरटेकिंग एस्टिमेटेड मैंने कहा एस्टिमेटेड यूनिट्स This much will be exported. Estimated, this is not actual. Estimated that this will be exported. And this letter of undertaking, when I have taken this letter of undertaking, 1st April, I have taken. Now, expiry of 3 months kab hoga yahan pe? April, May, June, right? 3 months, April, May, June. So, expiry of 3 months kahan se hoga? अप्रैल मई जून दैट इज 30 जून को इट विल बी 3 months दैट विल एक्सपायर ठीक है देन आफ्टर द एक्सपायरी ऑफ दैट आफ्टर एक्सपायरी ऑफ दैट विद इन 15 डेज कैन आई से टिल 15 जुलाई पे टैक्स प्लस इंटरेस्ट विद इन 15 जुलाई यू हैव टू पे व्हाट टैक्स प्लस इंटरेस्ट इतना समझ में आए वट एवर रिटर्न अब सपोज ऑन 20th April. Actually, I have done what? Supply. But because it was a very good, because it was a what? Very good offer for me. So, maine 30 goods ka jo 30 units jo the, that has been supplied, but it is simply interstate. Us sirf kya hai? Interstate supply. Understood? Now, this was just an estimation. Ye 100 ka export karenge. जरूरी 100 का एक्सपोर्ट हो ही जाएगा सपोज टिल दिस डेट व्हाट ऑर्डर आई हैव गेट ओनली 50 यूनिट्स का ऑर्डर आई गेट फॉर द पर्पस ऑफ एक्सपोर्ट ओनली 50 यूनिट का ऑर्डर बाकी तो ऑर्डर ही नहीं आया मुझे इन सच ए केस एक्चुअल में कितना सोल्ड 50 यूनिट्स तो एक्सपोर्ट हुआ देन व्हाट अबाउट मैम 30 यूनिट तो इंटर स्टेट है मैम व्हाट अबाउट 20 यूनिट नथिंग इसके लिए कुछ पे नहीं करना Don't pay anything for this because ये तो कुछ हुआ ही नहीं no supplies at all. Then, what about this 50 units? ये तो export हुआ है that means letter of undertaking utilized.
मैम व्हाट अबाउट दिस 30 यूनिट्स, दिस 30 यूनिट्स वर डीम्ड कि एक्सपोर्ट होगा, बट इज देयर एनी एक्सपोर्ट हियर? यहाँ पे इंटर स्टेट सप्लाई फॉर द पर्पस ऑफ दिस पे टैक्स प्लस इंटरेस्ट, अंडरस्टूड? एंड मैम कहाँ से पे करेंगे दिस टैक्स प्लस इंटरेस्ट? दिस हैज टू बी पेड फ्रॉम दिस डे, टैक्सेस अलोंग विद इंटरेस्ट, अंडरस्टूड? So this is the scenario for your letter of undertaking if not utilized. You have taken. अब simply, ma'am, हम 3 months के अंदर क्या करेंगे? 3 months के अंदर course complete कर लेंगे. अब suppose हो गया मेरा 2 months के अंदर course complete. तो वैसे ma'am estimate है ना ये, तो कि 3 months में हो जाएगा. Estimated कि 100 export होगा. अगर only 50 export हुआ तो with respect to 50 letter of undertaking utilized. Rest ma'am 30 तो अभी कुछ हुआ ही नहीं. 20 का वी हैव डन इंटरस्टेट सप्लाई, तो ओनली विद रिस्पेक्ट टू दैट इट वाज अज्यूम कि इट शुड हैव बीन व्हाट योर इंटरस्टेट, नहीं जीरो रेटेड सप्लाई, वहां से यू पे द टैक्स प्लस इंटरेस्ट, अंडरस्टूड? डन. एक्सक्यूज मी मैम, लेटर ऑफ अंडरटेकिंग हम पर ट्रांजैक्शन वाइज लेना है या प्री एडजेस लेना है मैम? सेक्शन वाइज मतलब? आई मीन पर ट्रांसैक्शन वाइज और पर पीरियड, ना ओवरऑल बोलो ना, ओवरऑल एस्टिमेटेड कि इस मंथ में और विद इन कमिंग दिस 3 मंथ्स इट इज एस्टिमेटेड कि हमारा 1000 यूनिट एक्सपोर्ट होगा, एस्टिमेशन ओवरऑल एग्रीगेट इट इज ओके. चलो नाउ अभी इसमें और क्या है? सो दिस इज फॉर द पर्पस ऑफ गुड, दिस इज फॉर द पर्पस ऑफ सर्विस. फॉर सर्विस ऑब्वियसली सर्विस टेक टाइम, तो 1 year एक्सपायरी के बाद वी विल से कि तुमको क्या करना है, पे करना है. बट इन केस ऑफ गुड्स ओनली 3 months के लिए हम क्या करते हैं, वेट करते हैं. और मे बी एक्सटेंडेड टाइम कमिश्नर मे प्रोवाइड. एक्सटेंडेड टाइम कौन प्रोवाइड कर सकता है? कमिश्नर. नाउ मैम अगेन हियर, यहाँ तो लिखा है इफ गुड्स आर नॉट एक्सपोर्टेड आउट ऑफ इंडिया देन दिस विल बी एप्लीकेबल. बट मैम इन केस ऑफ सर्विस, सर्विस जाती हुई दिखने वाली नहीं है. यू कैन नॉट सी कि सर्विस इज गोइंग आउटसाइड इंडिया. आर यू अंडरस्टैंडिंग? गुड्स तो ट्रांसपोर्ट होगा, व्हाट अबाउट सर्विस? सर्विस थोड़ा ना ऐसे तुमको यू विल सी कि ओके सर्विस इज ट्रांसपोर्टिंग आउटसाइड इंडिया, पॉसिबल ही नहीं है. तो मैम इन सच अ केस इफ पेमेंट ऑफ सर्विस इज नॉट रिसीव बाय एक्सपोर्ट इन कन्वर्टेबल फॉरेन एक्सचेंज और इन इंडियन रुपीज वट एवर परमिटेड बाय आरबीआई. अरे इफ यू हैव गिवन द सर्विस आउटसाइड इंडिया यू मस्ट हैव रिसीव्ड द अमाउंट. इफ आई एम गिविंग सर्विस आउटसाइड इंडिया आई मस्ट हैव रिसीव्ड व्हाट अमाउंट. सी इन माय केस आल्सो एक्चुअली आई एम डूइंग इंटरस्टेट सप्लाई. क्यों मैम आप इंटरस्टेट सप्लाई कैसे कर रहे हो? अरे आइदर वन ऑफ यू कोई कहाँ पे है, सपोज समवन इज इन मुंबई, वहां इंटरस्टेट हो गया बिकॉज आई एम ऑल्सो इन महाराष्ट्र. दैट इज ओनली विद केस विद राजेश. But if I talk about Abdul, he is in South. If I talk about Akshay, he is somewhere else. ठीक है, मतलब if I talk about Jaya, वो MP में है. If I talk about Lakshmi, वो तो कहाँ है, non taxable territory में. I am doing interstate. एक चीज बताओ, when it was interstate, मैंने तुम्हें कहा था कि interstate, even a single interstate, you have to get compulsory registration. एक सिंगल इंटर स्टेट भी हुआ तो यू हैव टू गेट कंपलसरी रजिस्ट्रेशन. देन मैम व्हाई यू आर नॉट रजिस्टर्ड? फिर आप रजिस्टर क्यों नहीं हो? ऐसा क्या आप जीएसटी के फ्लॉजेस ढूंढ के कुछ बैठो? नहीं, स्पेसिफिकली उसमें बोला है इफ इट इज एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स, इंटर स्टेट सप्लाई ऑफ गुड्स, देन तो नो थ्रेशोल्ड लिमिट. कोई थ्रेशोल्ड लिमिट नहीं, एक भी ट्रांजेक्शन हुआ तो कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन. बट वेन इट इज export of or interstate supply of service, 20 lakh ka threshold is there. So I am coming in 20 lakh ka threshold. So mere paas abhi 20 lakh ka threshold hai. I am under 20 lakh ka threshold. So abhi I am not liable to get registered. Even I am doing interstate supply. Ab service ke case mein, as I am saying, interstate supply of service. Ma'am, interstate supply of service, what is the threshold? 20 lakh ka threshold is there. Pehla. सेकेंड यहाँ पे बोलते हैं इफ यू हैव टेकन लेटर ऑफ अंडरटेकिंग कि आई विल डू द सप्लाई ऑफ सर्विस. अब सर्विस तो देख नहीं सकते कि जा रही, वी कैन नॉट सी कि सर्विस इज गोइंग. इन सच अ केस
यू शुड गेट पेमेंट ना, पेमेंट तो मिलना चाहिए कम से कम. दैट मीन्स रिक्वायर्ड रिमिटेंस ऑफ फॉरेन एक्सचेंज इन इंडिया. सर्विस तभी एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस है व्हेन यू हैव रिमिटेंस ऑफ फॉरेन एक्सचेंज इन इंडिया, वेदर इन इंडियन करेंसी और इन फॉरेन करेंसी एज द केस में बी, दैट इज परमिटेड बाय आरबी. बट इफ विद इन वन ईयर वी डी नॉट गॉट दैट मनी, जब पैसा हमको मिला ही नहीं, तुमने दिया पैसा नहीं मिला, तो हम क्या बोल रहे हैं कि अगर नहीं भी हुआ तो क्या करो, आफ्टर वन ईयर 15 डेज के अंदर नाउ यू पे द टैक्सेस एंड इंटरेस्ट बिकॉज वी आर नॉट कंसिडरिंग इट एज एक्सपोर्ट नाउ. पैसा नहीं आया तो वो एक्सपोर्ट कंसिडर नहीं होगा. दिस सेम कॉन्सेप्ट यू विल फाइंड इन डी टी ऑल्सो. डी टी में SEZ में जब हम जाएंगे तब भी यही कॉन्सेप्ट है कि एक्सपोर्ट वेन फॉरन करेंसी रिमिटेड टू इंडिया. हम एक्सपोर्ट तभी बोलते हैं जब फॉरन का पैसा इंडिया में आना चाहिए. इफ इन केस ऑफ दिस फॉरन का पैसा इंडिया में नहीं आया तो हम कैसे मान ले कि तुमने एक्सपोर्ट किया, माइट बी विदाउट कंसिडरेशन तुमने किया होगा, वी डोंट नो. तो यहाँ पे अगर एक्सपोर्ट है तो वी वॉन्ट की कंसिडरेशन इंडिया में आना चाहिए. वॉट कंसिडरेशन शुड बी इन इंडिया, तभी तो टैक्सेस माफ करेंगे, नहीं तो हम क्यों माफ करेंगे. आर यू गेटिंग दैट थिंग? नो. सो दिस इज विथ रिस्पेक्ट टू गुड्स, दिस इज विथ रिस्पेक्ट टू सर्विस. अब ये तो हो गया लेटर ऑफ अंडरटेकिंग. द डिटेल्स ऑफ रेलिवेंट एक्सपोर्ट इनवॉइस शैल बी ट्रांसमिटेड इलेक्ट्रॉनिकली बाय कॉमन पोर्टल टू कस्टम्स सिस्टम एंड द सेट सिस्टम शैल ट्रांसमिट टू कॉमन पोर्टल अ कंफर्मेशन ऑफ एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स. मैम हमने तो लेटर ऑफ अंडरटेकिंग लिया, हमने तो चलो लेटर ऑफ अंडरटेकिंग ले लिया, कैसे पता चलेगा कि एक्सपोर्ट किया हमने? अरे यू विल गिव द एक्सपोर्ट के इनवॉइस ना सबमिट करने पड़ेंगे ना, ये एक्सपोर्ट किया देखो इनवॉइस, ये रहा एक्सपोर्ट, ये रहा इनवॉइस. एंड दिस एक्सपोर्ट का इनवॉइस कस्टम में क्या होगा, कॉमन पोर्टल पे कस्टम पे भी रिफ्लेक्ट होगा. इफ यू आर डूइंग द एक्सपोर्ट तो दैट इनवॉइस दैट यू विल बी जनरेटिंग थ्रू कॉमन पोर्टल वो कहाँ पे आएगा, कस्टम के भी कॉमन पोर्टल पे रिफ्लेक्ट होगा, तभी तो पता चलेगा ओके लेटर ऑफ अंडरटेकिंग वाज विथ रिस्पेक्ट टू 1000 यूनिट्स, एक्चुअल एक्सपोर्ट इज ओनली 800 यूनिट्स का. तो वॉट अबाउट दैट 200 यूनिट, वेदर डोमेस्टिकली यू हैव सोल्ड द गुड्स और वॉट यू हैव डन, आर यू गेटिंग? अब एक चीज और बताओ मैम, क्या ऐसे कैसे चेक करेंगे, हमने 1000 बोला, 800 तो एक्सपोर्ट हुआ, 200 नहीं हुआ. तो अंडरस्टैंड क्या तुम्हारे पास टोटल में 1000 यूनिट्स होते हैं? नहीं, यू आर हैविंग मोर ऑफ द यूनिट्स. तो अज्यूम्ड ही है ना कि जो 200 यूनिट्स एक्सपोर्ट नहीं हुआ वो इंडिया में तुमने डोमेस्टिकली सेल किया ही है. वो ट्रांजेक्शन वाइज थोड़ी ना चेक करेंगे कि ये वो 200 यूनिट्स है जिसके लिए टैग लगाया था कि दिस इज एक्सपोर्ट, ऐसे ट्रांजेक्शन वाइज थोड़ी ना चेक होगा. वो तो डीम्ड ही है ना कि दैट 200 इंडिया में तुमने क्या क्या सेल किया. आर यू गेटिंग? स्टॉक वाइज नहीं चलता. मैंने बोल दिया इसमें से 1000 यूनिट्स मैं एक्सपोर्ट करूंगी, मेरे पास सपोज करो ये 1000 बुक्स है, 1000 आई विल बी एक्सपोर्टिंग, कितनी एक्सपोर्ट हुई? 800. 200 का क्या? ये अज्यूम्ड ही है ना, ये 200 इंडिया में ही सेल हुई होगी, वेदर इंटर और इंट्रा, ये तो अज्यूम्ड ही है ना. मेरे पास जरूरी थोड़ा ना सिर्फ 1000 यूनिट्स होगी, मेरे पास तो 10000 यूनिट्स ऑफ स्टॉक है, उसमें से 1000 का मैंने बोला था. तो ऑब्वियसली व्हेन 200 हैव बीन फेल्ड टू बी एक्सपोर्टेड दैट इज डोमेस्टिक सेल्स, 100% डोमेस्टिक सेल्स तो हुआ ही है ना, तो तुमको तो टैक्स पे करना ही पड़ेगा. आर यू गेटिंग? ऐसे ट्रांजेक्शन वाइज थोड़ा ना मिला मिला के देखेंगे कि वो टैग वाले यूनिट्स अलग ही रखे हमने, ऐसा नहीं होता. ठीक है, सो नाउ ऑन रिसिप्ट ऑफ इम्पोर्ट, सो बेसिकली दे विल चेक योर कस्टम पोर्टल चेक करेंगे. ऑन कस्टम पोर्टल दे फाइंड कि यस एक्चुअल एक्सपोर्ट डन. देन देखो लेटर ऑफ अंडरटेकिंग मींस आउटपुट टैक्स यू आर नॉट पेइंग. And it is proved that yes, it is export. Proof ho gaya custom se ki haan itne ka export hua. So what you will get refund of IGST that you have paid at the time of purchase. Jab purchase kiya tha, tumne IGST pay kiya tha, to at the time of purchase that IGST now you are eligible for refund na. Check to kar le ho ki refund dena bhi tha ya nahi dena tha tumko. Isko repeat karti hu main. Arey bhai. When I have purchased these goods, जब मैंने इन goods को purchase किया, have I paid IGST? ये रहा IGST, ये IGST pay कर दिया. But out of this good, I said कि 1000 will be exported. मैम actual में they checked कि yes 1000 export हो गया, ये IGST बच गया ना, purchase पे IGST I have paid. When I purchased that goods, IGST pay था.
आई वॉन्ट रिफंड, तो रिफंड के लिए तो दे विल चेक ना लेटर ऑफ अंडरटेकिंग 1000 यूनिट्स का, हैव दे सोल्ड द 1000 यूनिट, एक्सपोर्टेड 1000 यूनिट, यस, तो ये तो आईजीएसटी टोटल रिफंड. मैम 1000 की जगह ओनली 800, ओनली 800 एक्सपोर्टेड, तो प्रोपोर्शनेट रिफंड यू विल गेट ना, कि व्हेन इट वाज 1000 तो व्हाट वाज माय आईटीसी अवेलेबल, इफ इट इज ओनली 800 एक्सपोर्टेड अब आईटीसी कितना रिफंड होगा, आर यू गेटिंग दैट प्रोपोर्शनेट, तो प्रोपोर्शनेट रिफंड करेंगे. इतना समझ में आया? एनी क्वेश्चन ऑन दिस? यस, इन रिफंड चैप्टर यू विल फाइंड क्वेश्चंस, यहाँ पे नहीं है इसकी क्वेश्चन, ये तो इंटरलिंकेज है, देयरफॉर आई एम जस्ट टेलिंग कि रिफंड का कॉन्सेप्ट कैसा चलता है, अदरवाइज देयर देयर इज नो क्वेश्चन, बट दिस इज अ पॉइंट वेयर वी शुड अंडरस्टैंड टाइप्स ऑफ सप्लाई. सो फॉर द पर्पस ऑफ दैट आई एम एक्सप्लेनिंग. तो सबसे पहले पॉइंट नंबर वन, इफ इट इज एन इंटरस्टेट सप्लाई, पॉइंट नंबर वन, इफ इट इज एन इंटरस्टेट सप्लाई, चेक वेदर इट इज टू एसईजेड, वेदर इट इज आउटसाइड इंडिया और वेदर इट इज इन अदर स्टेट. तीन चीजें बोल रही हूँ. वेदर इट इज इन अदर स्टेट, इट इज सिंपली इंटरस्टेट, नो जीरो रेटेड. क्या ये बात समझ में? लिखने पे अभी ध्यान मत दो अब्दुल, अभी मत लिखो. If it is simple interstate, in other state I have sold, it is not a zero rated concept, normal level. Ma'am, it is 2SCZ and 2SCZ you can use letter of undertaking, abhi padha tha that line. That means if I can use letter of undertaking, it is considering it as a zero rate. Domestic wala agar usko sell karega to wo zero rated hi hai. Ma'am, if it is actually exported outside India, again ye to zero rated hai. इंटरस्टेट तो है ही है, साथ में इट इज व्हाट जीरो रेटेड. नाउ मैम इफ इट इज जीरो रेटेड, माय पॉइंट नंबर, यस इट इज जीरो रेटेड, हैव आई यूज्ड लेटर ऑफ अंडरटेकिंग, यस. तो इफ इट इज गुड्स, चेक विद इन 3 months हाउ मच एक्सपोर्ट हैव बीन डन, एंड जितना एक्सपोर्ट नहीं हुआ दैट इज योर इंटरस्टेट और इंटरस्टेट सप्लाई एंड यू हैव टू पे टैक्सेस प्लस इंटरेस्ट. मैम इट इज सर्विस, वी विल वेट फॉर 1 year, आफ्टर 1 year इफ वी फाइंड कि नहीं no payment received in India, then also it is considered what, it is not export, so you have to pay taxes plus interest. Simple logic. Ma'am, if it is considered ki yes export done, I should get refund of IGST that I have paid, I should get the refund of taxes that I have paid at the time of purchase of particular goods. So in such a case, if you have actually exported what you have taken in letter of undertaking, so pura refund we will give. But if it is proportionate, so in case your refund will also be what? Proportionate. Itna samajh mein aaya? Theek hai? Now, this is the part, as I told, this is about refund. Ma'am, refund kabhi kabhi aisa ho sakta hai na, ki zyada refund de diya by mistake. Or due to certain circumstance, ki actually it was ki export hua 1000 units ka, we have issued the refund. Later on, some of the part of export re-imported in India. Refund ke baad bhi toh import ho sakta hai ki nahi ho sakta. So what they will do? Recovery le lenge, demand and recovery chapter. They will do what? Excess refund given to you. At the time, excess refund given to you kyunki 1000 units export hue the. मैम जैसे ही रिफंड दिया, आफ्टर रिफंड व्हाट दे फाउंड कि अरे री इम्पोर्ट ऑफ गुड्स, रिटर्न ऑफ गुड्स इन इंडिया, दैट मींस एक्सपोर्ट गया, खत्म हो गया एक्सपोर्ट. तो इन सच अ केस रिकवरी, डिमांड एंड रिकवरी का चैप्टर विल स्टार्ट एंड दे विल से कि हमको रिकवरी ऑफ टैक्स करना. सो आर यू गेटिंग? दिस इज जस्ट इंट्रोडक्शन ऑफ चैप्टर्स. रिफंड का इंट्रोडक्शन हुआ कि हाउ रिफंड विल प्रोसीड. डिमांड एंड रिकवरी कब आएगा? जब एक्सेस रिफंड. तो प्योरली द डिटेल ऑफ दिस कॉन्सेप्ट इज देयर इन डिमांड एंड रिकवरी. दिस इज जस्ट अ लिंकेज कि व्हेन इट इज इंटरस्टेट, इंटरस्टेट से जीरो रेटेड, जीरो रेटेड टू एलयूटी, एलयूटी से रिफंड एंड रिफंड एक्सेस के डिमांड एंड रिकवरी. आर यू गेटिंग? अभी लिखने का कुछ भी नहीं है इसमें, टू बी ऑनेस्ट, दिस इज जस्ट अ इंट्रोडक्शन. तो अभी इसको कुछ लिखना नहीं है. What we would be doing, मैं already तुमको import export का chart दूंगी. That chart we have to do. Then, this is nothing, recovery of refund.
ठीक है, ये रिकवरी ऑफ रिफंड का दे हैव गिवन द प्रोसीजर. सो स्पेसिफिकली अगेन कमिंग टू दिस, तो यहाँ पे ये शुरुआत कहाँ से हुई थी, इट वॉज एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स. एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स की उन्होंने डेफिनेशन दी दैट व्हाट इज एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स. मैम एक्सपोर्ट ऑफ गुड इज नथिंग इफ यू टेक समथिंग आउटसाइड इंडिया फ्रॉम इंडिया एंड व्हाट इज कंसिडर्ड एज इंटरस्टेट, वो उन्होंने दिया था. एंड इंटरस्टेट वी हैव लिंक्ड इफ दे सप्लाई टू स्पेशल इकोनॉमिक जोन, दैट इज ऑल्सो दे आर कंसिडरिंग एज जीरो रेटेड. उसको भी वो क्या कर रहे हैं, जीरो रेटेड कंसिडर कर रहे हैं. नाउ हियर इज द कॉन्सेप्ट ऑफ डीम्ड एक्सपोर्ट ऑल्सो. अभी के लिए पेंडिंग, वट इज कंसिडर्ड एज डीम एक्सपोर्ट, अभी के लिए पेंडिंग करते हैं इसको, अभी नहीं देखेंगे. Now, directly I am coming to export of service. यहाँ पर मैं उतना ही knowledge दे रही हूँ जितना place of supply के लिए relevant. Only that much knowledge I am giving. अब इसको ध्यान से समझना, what is export of service? Export of service means my supplier located in India. Obviously, the person who is supplying should be in India, तभी तो export होगा. Then, my recipient is located outside India. And my place of supply is also outside India. ये तो simple सी चीज़ है. Supplier India में, recipient and place of supply outside India. Main crux that I have already discussed. Main crux. Payment for such service received by supplier in convertible foreign exchange in India, wherever permitted by RBI. Payment has been received compulsory. If you want to consider something export. वो तभी होगा जब हमें क्या मिलनी चाहिए, पेमेंट इन इंडिया रिसीव होना चाहिए, दैट इज कंपलसरी. इफ पेमेंट हैज बीन रिसीव्ड इन इंडिया देन ओनली वी विल कंसीडर दैट इट इज एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस. मैम गुड्स के केस में ऐसा कुछ नहीं लिखा था. अगेन कमिंग टू द डेफिनेशन ऑफ एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स, व्हेन इट वॉज एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स सिंपल लिखा था, टेकिंग गुड्स आउट ऑफ इंडिया टू अ प्लेस आउटसाइड इंडिया, नो कंडीशन ऑफ पेमेंट. बट व्हेन इट इज सर्विस compulsory, because service mein we cannot check ki when the service is moving. So what is the checkpoint there? Paisa idhar India mein receive hona chahiye, that means amount to be received in India. Humko amount kahan pe chahiye? India mein receive hona chahiye, then it will be considered as export of service. The supplier of the service and recipient, not merely establishment of distinct person in accordance with explanation one. What is that establishment of distinct person? We have done this concept. People registration in one state you are registered. Again, you are registered in another state also. So remember, tumhari establishment distinct person consider hoti, deemed distinct person. So bolte same establishment. Same establishment registered here. And another establishment in another state. I am not using word ki another is registered. Kaun sa ye section 25 subsection 5 we have already done at the time of supply. Ki do tarah ke section hai, 25-4. 25-5 बोलता है वन रजिस्टर्ड इन वन स्टेट, अनदर रजिस्टर्ड इन अदर स्टेट. दोनों रजिस्टर्ड हैं, देन आल्सो कंसीडर्ड डिस्टिंक्ट. वन रजिस्टर्ड इन वन स्टेट, अनदर एस्टेब्लिशमेंट इन अदर स्टेट. अनदर के लिए क्या यूज कर रही हूँ मैं, ओनली एस्टेब्लिशमेंट वर्ड. एम आई यूजिंग रजिस्टर्ड वर्ड? या तो दोनों अलग अलग स्टेट में रजिस्टर्ड है, डन, दैट इज ऑल्सो डिस्टिंक्ट क्योंकि पेन नंबर सेम है. या फिर एक इस स्टेट में और दूसरा एस्टेब्लिशमेंट है. क्यों मैम, व्हाई नॉट रजिस्टर्ड? आउट ऑफ इंडिया हो सकता है, अभी तो आउट ऑफ इंडिया नो रजिस्ट्रेशन. तो वन एस्टेब्लिशमेंट इन वन स्टेट एंड अनदर एस्टेब्लिशमेंट है, वो भी डिस्टिंक्ट है, मेरा ही है. तो फॉर द पर्पस ऑफ एक्सपोर्ट तुम अपने आप में डीलिंग मत करते रहो. आर यू गेटिंग? फॉर द पर्पस ऑफ एक्सपोर्ट अब्दुल, अपने आप में डीलिंग नहीं करने का, दैट मीन्स एक्सपोर्ट नीड दिस. But apni establishment se if you are doing what repayment, that will not be considered as export. Ye to loophole you will be using. So specifically mentioned,
your own establishment, distinct establishment, if you are doing what, getting money from their exporting service, that is not counted in export of service. Wo export of service nahi hai. Ma'am, wo export of service nahi hai, that means no concept of letter of undertaking. No concept of zero rated supply. When they are specifically saying ki ye export nahi hai, so the thing that is not export was zero rated kaise ho? Are you getting? Logic बहुत बड़ा है ये. अभी तो सिर्फ कुछ कुछ ही आ रहा होगा. आई एम डैम श्योर कि हाँ अभी लग रहा है ओके ओके ओके, बट दिस इज अ बिग लॉजिक. ये बहुत बड़ा है. एंड फॉर दैट इम्पोर्ट एक्सपोर्ट प्रोसीजर शुड बी डन. फॉर दैट रिफंड का कॉन्सेप्ट यू शुड नो. एंड फॉर दैट प्रॉपर जीरो रेटेड सप्लाई यू शुड नो. देन वी विल कंबाइन इट टूगेदर कि अच्छा ये नॉर्मल प्रोसीजर चलता है. आर यू गेटिंग? फॉर गुड्स ऑल्सो सेम. But distinct person, then it is not deemed as export. No, for goods, goods ke liye nahi mentioned kiya. Only service mein zyada kya chalta hai? In case of service, you can say ki main bol raha hu ki maine service export kiya. Dekh thodi na sakte ho. When it is about export, ke already custom ke bhi bahut sare cheeze hain. Custom is applicable for specifically for goods. But when you come to here, service, service ke liye to only GST hi hai na. Theek hai? So for that, many of the provisions of export in relation to custom भी तो हमको देखने पड़ेंगे. Already custom लग जाएगा goods के लिए, पर in case of service GST में ही तो सब कुछ बोलना चाहिए था. ठीक है, ये clarification अभी नहीं ले रहे हूँ. ठीक है, not taking that clarification. मैं directly move कर रही हूँ very important zero rated supply. So that means today what would be your task? इस पीडीएफ में से डायरेक्टली डू द एक्सपोर्ट का डेफिनेशन, एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस का डेफिनेशन एंड मूव टू जीरो रेटेड सप्लाई. बीच के क्लैरिफिकेशन सर्कुलर्स राइट नाउ नो, अभी के लिए नहीं. ठीक है, नाउ व्हेन इट कम्स टू माय जीरो रेटेड सप्लाई, क्या लिखा है समझो. जीरो रेटेड सप्लाई मींस एक्सक्लूसिव डेफिनेशन. इसको बहुत ध्यान से समझेंगे मैम. जीरो रेटेड सप्लाई मींस, zero rated supply means following supply whether of goods whether of service. That means zero rated supply goods ka ho ya service ka ho, this will be applicable. Now export of goods, export of service samajhna bahut dhyan se. Zero rated supply means supply of goods, supply of service. Supply of goods, supply of service, that is export of goods, export of service. क्या बोलना चाह रहे हो इतना? If something is not export of service, how it could be a zero rated supply? मतलब export of service के लिए payment to be done in 1 year. 1 year के अंदर हमको payment मिलना चाहिए. If payment is not received, it is not export of service. And if it is not export of service, it is not zero rated supply. And if it is not zero rated supply, it is just simple interstate supply. That is simple interstate supply, not a zero rated supply. अभी फिर से बोल के ही रिवाइज करवाती हूँ, फिर हम लिख के करेंगे. इसको बहुत अच्छे से घुसाना है मैं. मैम, what is zero rated supply? Zero rated supply, whether of goods, whether of service. दोनों, whether of goods, whether of service, zero rated supply. When it is not zero rated supply, if it is export of good or export of service. Export of goods ki definition we have seen, something sent outside India from place in India, that is export of goods. Usme koi condition nahi, no condition. Ma'am, export of service, supplier in India, recipient outside India, place of a supply of recipient outside India, and repayment to be received in India. If all these conditions satisfy, tab to wo export of service hai. If it is export of service, then only it can be zero rated supply. Ma'am, we have done actually, maine kya kiya, suppose for the time being export kiya, Lakshmi ko service de di, puri classes de di, payment 1 year gone, nahi mila, export of service to tha mera. And suppose I am registered person for the time being, because it is service, service mein 20 lakh ka limit hai, abhi mante ki I am registered. Now I am giving service to her entire. ये तो CA भी बन गई, service भी हो गई, सब हो गया. Now she is not giving me money. क्या बोला कि मैम आपने तो पढ़ाया था, पढ़ा तो मैंने ही खुद ने. Why should I give you the money? अब वो तो दे ही नहीं रही.
Now, is it export of service? Even it is actually outside India. But yahan pe can I say ki is it export of service? No. Ye normal interstate ban ke reh gaya, ye zero rated ho hi nahi paya. Are you getting? Normal interstate ho gaya, zero rated nahi ho paya. Mam, kyun zero rated nahi ho paya? Kyunki export of service hi nahi ho paya. Aaya samajh mein? ठीक है, तो मतलब जीएसटी वालों ने भी क्या बनाया, डेफिनेशन के अंदर डेफिनेशन. अभी और कर लें, थोड़ा सा लिंकेज और ले लें. मैम इट इज सपोज एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स, सुनना मैम, इट इज एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स फ्रॉम माय वेयर हाउस डायरेक्टली एक्सपोर्टेड द गुड्स. इंपोर्ट किए थे गुड्स फ्रॉम आउटसाइड इंडिया, राइट नाउ इन वेयर हाउस डायरेक्टली एक्सपोर्टेड द गुड्स. Directly exported the goods outside India. Ma'am, kuch to yaad aa raha hai. From where? Schedule 3. Neither supply of goods nor supply of service, even though it was actually export. But wo export hi nahi hua. Kyun? Schedule 3 aa gaya, and Schedule 3 says neither supply of goods nor supply of service. So, ma'am, iska matlab in case of normal supply, check mega exemption. In case of normal supply, that is domestic nature, check Schedule 3. बट इन केस ऑफ ये एक्सपोर्ट इम्पोर्ट वाली चीज है, शेड्यूल 3 का आउट एंड आउट सप्लाई यू शुड ऑल्सो चेक, कि कहीं ये आउट एंड आउट सप्लाई से बाहर तो नहीं हो गया. ऐसा समझ में? फॉर बीइंग जीरो रेटेड इट शुड बी एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स एंड एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस. इफ इट इज एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस पेमेंट शुड बी रिसीव्ड इन इंडिया, तभी तो ये एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस है. ठीक है, अभी और आगे क्या लिखा है, दिस इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट. Supply of goods or service two. मैम क्यों बार बार टू टू टू? Because buy नहीं लिखा. Supply of goods and service to special economic zone or developer, वही zero rated supply है. That means domestic tariff area supplying to special economic zone, वो तो zero rated है. But ma'am, when special economic zone supplying to domestic tariff area, it is just interstate. Ma'am, supply domestic area say to special economic zone, if it is export of goods, so payment ka kuch lafda hai kya? Is there any concern about payment? Nahi. So ma'am, this is goods to special economic zone, ye lo. Payment doesn't matter. It is export of goods? Yes. It is zero rated supply. Specifically, kya likha hai? To special economic zone. Now, ma'am, special economic zone sending me the goods. Special economic zone sending to domestic tariff area. It is just an interstate supply. Wo sirf simple kya hai? Interstate supply. Nothing else. Wo zero rated nahi hai. Kyun? Zero rated mein only two likha hai. Buy likha hai kya? No. Second. Ma'am, now instead of goods supplying service to special economic zone, condition number A, payment received. If payment is received, then only it is export of service. Tab hum bolenge to special economic zone, zero rated supply. Case number 2, I am supplying the service, no payment received. Ma'am, when no payment is received, that means it is not export of service. In such a case, it is simply interstate supply. Are you getting? इसीलिए तो वो वर्ड लिखा है, एवरी जीरो रेटेड सप्लाई इज इंटरस्टेट सप्लाई, बट एवरी इंटरस्टेट सप्लाई इज नॉट अ जीरो रेटेड सप्लाई. क्या ये कॉन्सेप्ट का इनडेप्थ समझ में आया? हाउ टू चेक? नो डाउट्स फॉर नाउ. अभी इतना समझ में आया? तो डेफिनेशन में सबसे पहले फोकस ऑन एक्सपोर्ट ऑफ गुड, एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस. यस मैम, इट इज एक्सपोर्ट ऑफ गुड, एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस, चेक शेड्यूल 3. स्पेसिफिकली मींस एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स. Check what? Schedule 3. Schedule 3 ke baad mein, not included in Schedule 3. Now, is it zero rated? Yes, ma'am, it is covered in the definition of zero rated, that export of goods or service if payment received, that is zero rated. And if it is zero rated, you have the option of letter of undertaking. And if you have letter of undertaking option, you have refund ka option. Refund kaun sa? IGST ka option. Ki whatever you have paid, IGST you have paid during the purchase, उसको रिफंड ले सकते हो. सेकेंड मैम, इट इज एक्सपोर्ट, ठीक है, बट नॉट जीरो रेटेड सप्लाई. एक्सपोर्ट तो हुआ, नॉर्मल इंटरस्टेट बन के रह गया, दिस इज नॉट जीरो रेटेड सप्लाई.
अगर जीरो रेटेड सप्लाई नहीं है यू डू नॉट हैव द ऑप्शन ऑफ लेटर ऑफ अंडरटेकिंग. एक्सपोर्ट तो है जीरो रेटेड नहीं है, यू डू नॉट हैव द ऑप्शन ऑफ लेटर ऑफ अंडरटेकिंग. पे द टैक्सेस बाय यूटिलाइजिंग योर आईजीएसटी दैट यू हैव पेड, टैक्सेस पे कर दो. बिकॉज इट फेल्ड टू बी एन एक्सपोर्ट, इट वॉज सिंपल इंटरस्टेड, सो यू वुड नॉट गेट रिफंड. अब तुमको रिफंड नहीं मिलेगा. फॉर रिफंड इट इज कंपल्सरी आइदर यू शुड हैव लेटर ऑफ अंडरटेकिंग और पे करो टैक्स. That depends on you. But if something is not zero rated, तो तुम्हें आगे refund के chapter में पता चलेगा. In that case, refund भी नहीं मिलेगा. तो अभी concept कहाँ से directly जोड़ता है? सीधे refund से. अब इसको short कर ले, हम एक crux बोल ले इतना सब समझने के बाद. Check zero rated. हमको क्या check करना है? Whether zero rated yes or no. First of all, check definition of goods. मैम इफ इट इज गुड्स की डेफिनेशन में आ रहा है, सबसे पहले तो इट इज गुड्स, सबसे पहले कोई चीज गुड्स होनी चाहिए. मैम एल्कोहलिक लिकर फॉर ह्यूमन कंजम्पशन एंड आउटसाइड इंडिया, एल्कोहलिक लिकर फॉर ह्यूमन कंजम्पशन एंड आउटसाइड इंडिया, भाई वो तो जीएसटी से ही बाहर है. तो मतलब अभी पहला हम क्या करें, स्टेप वेदर इट इज गुड्स और नॉट. एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स होने के लिए पहले गुड्स भी तो होना जरूरी है. तो पहले मैंने क्या चेक किया, वेदर इट इज गुड्स और नॉट. सेकेंड मैम पेट्रोल, पेट्रोल सेंड आउटसाइड इंडिया, पेट्रोल सपोज वी आर सेंडिंग पेट्रोल आउटसाइड इंडिया, मैम इट इज इन द डेफिनेशन ऑफ गुड, यस बट फॉर द टाइम बीइंग डेफर्ड, अभी डेफर कर दिया. तो चेक करो वेदर इट इज गुड्स ऑन नॉट. यस टिक गुड्स. नाउ चेक एक्सपोर्ट है. मैम कैसे चेक करें एक्सपोर्ट, आई योर सप्लायर इज इन इंडिया, यस. रिसिपियंट आउटसाइड इंडिया, यस. नाउ इट इज एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स. एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स में एनी पेमेंट रिक्वायर्ड नहीं, नो कंडीशन, सिंपली एक्सपोर्ट कर दो. नाउ मैम एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स डन, तो यस इट इज जीरो रेटेड सप्लाई ऑटोमेटिकली एज पर द डेफिनेशन ऑफ जीरो रेटेड सप्लाई. तो ये क्या है जीरो रेटेड सप्लाई, मैम यस इट इज जीरो रेटेड सप्लाई, दैट मीन आइदर लेटर ऑफ अंडरटेकिंग और पे द टैक्सेस बाय यूटिलाइजिंग योर आईजीएसटी एंड लेटर ऑन रिफंड ले लेना वट एवर यू हैव पेड. याद आया, या तो लेटर ऑफ अंडरटेकिंग या पे करो और बाद में रिफंड ले लो, बात वही पड़ेगी. सेकेंड मैम सर्विस पे आते हैं. एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस, मैम सर्विस क्या, सर्विस के लिए लोकेशन ऑफ सप्लाई टू बी इन इंडिया, रिसिपिएंट आउटसाइड इंडिया, प्लेस ऑफ सप्लाई आउटसाइड इंडिया, दैट इज योर एक्सपोर्ट वाला सर्विस. मैम सर्विस है कि नहीं कैसे पता करेंगे, डेफिनेशन ऑफ सर्विस, डेफिनेशन ऑफ सर्विस एनीथिंग अदर देन गुड्स. Remember, anything other than goods is a service. Mom, sale of, we are giving out sale of building. Building isko sell ki, outside India sell ki. Mom, it is neither supply of goods nor supply of service. So first of all, it should be service. Mom, service hai. Export bhi kiya. Export kab pata chalega? Supplier India mein, location outside India. Now it is export. What should be received? That consideration. Payment. ठीक है, चाहे आप डॉलर में रिसीव करो या फिर इंडियन करेंसी में जो आरबीआई आपको परमिट करता है. मैम एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस हो गया, पेमेंट आ गया, नाउ इट इज जीरो रेटेड सप्लाई. इफ जीरो रेटेड सप्लाई फिर से वो लेटर ऑफ अंडरटेकिंग वाला रिफंड वाला चैप्टर विल स्टार्ट. मैम एक्सेस रिफंड, तो डिमांड एंड रिकवरी का चैप्टर स्टार्ट होगा. आर यू गेटिंग फ्लो, समझ में आ गया? फिर मैम नाउ इन इंडिया वी आर एक्सपोर्टिंग, इंडिया में किसको, स्पेशल इकोनॉमिक जोन को. So if you are giving to special economic zone, yes, it is zero rated. Specifically, definition ne kya bola hai? Yes, it is zero rated. Ma'am, again, SEZ are giving to us simple interstate. Simple interstate, koi zero rated vagera ka concept for SEZ nahi hai. Ma'am, SEZ India mein hai and SEZ agar mujhe de raha hai, to for the perspective of SEZ, wo bhi to sochna chahiye tha ki SEZ jab DTA mein de, wo bhi export maan lete hai. क्यों, क्योंकि एसईजेड तो आउटसाइड इंडिया माना जा रहा है, तो जब वहां के लोग हमको देते तो उनके लिए तो एक्सपोर्ट ही होता है ना. आउटसाइड इंडिया के लोग जब हमें कुछ देते तो उनके लिए तो एक्सपोर्ट है. तो एसईजेड जब डीटीए में दे रहा था उसके लिए भी तो एक्सपोर्ट मान लेते, क्या बोला, वाइस वर्सा नहीं है. सिर्फ जब डीटीए एसईजेड को देगा तो डीटीए के लिए एक्सपोर्ट है, बट जब एसईजेड डीटीए को देगा वो एक्सपोर्ट नहीं है. जो चीज एक्सपोर्ट ही नहीं है वो क्या है, जीरो रेटेड नहीं हो सकती. क्या ये समझ में, रिमेम्बर उस वक्त मैंने छोड़ दिया था कि अभी नहीं ले सकते इस चीज को, अभी ये खत्म होता है. अब एक बार डायग्रामेटिकली कर लें इसको, ठीक है.
आई होप फ्लो चला गया होगा दिमाग में. फ्लो चला गया तब आई कैन जंप टू द डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन. चलो from purchase from SCZ to DTA, it is important. रुक रुको रुको अब देखना डायग्रामेटिकली. लेट मी एक्सप्लेन फिर वी विल टेक डाउट. अभी नहीं. सो दिस इज नथिंग बट ये क्या है हमारा यूएसए. ठीक है दिस इज वॉट यूएसए. अब यहाँ पे दिस एंटायर ये ओवरऑल इंडिया ही है. ठीक है ये क्या है इंडिया. इन इंडिया दिस इज माई डोमेस्टिक टैरिफ एरिया एंड दिस इज माई एसईजेड. इतना समझ में आया. सिंपल. कैन आई से दिस कि ये जो एसईजेड है दिस एसईजेड इज एक्चुअली what considered outside India only. माना जाता है that SEZ is not a part of India, actually considered as an outside India वाला part. इतना सही. ये क्या है this area is other than SEZ. That means ये हमारा local area, domestic area. And ये तो है ही outside India. ये तो है ही क्या outside India. इतना clear? Now, ma'am suppose डोमेस्टिक टैरिफ एरिया सेंड समथिंग सप्लाई कर रहा है. डोमेस्टिक टैरिफ एरिया क्या कर रहा है सप्लाई कर रहा है. एंड सप्लाई डन टू अनदर डोमेस्टिक टैरिफ एरिया. सुनना अच्छे से मैम. दिस इज डोमेस्टिक टैरिफ एरिया डूइंग सप्लाई टू अनदर डोमेस्टिक टैरिफ एरिया दैट इज सेम स्टेट. सेम स्टेट तो इट इज कैन आई से इंटरेस्टेड. अभी तो बोल दो इट इज वॉट इंटरस्टेट सप्लाई. क्योंकि इस डोमेस्टिक टेरिफ एरिया ने दूसरे डोमेस्टिक टेरिफ एरिया में सेम स्टेट में ही सप्लाई किया. तो कैन आई से नंबर वन दैट इज इंटरस्टेट. सेकंड दिस डोमेस्टिक टेरिफ एरिया अगेन सप्लाइज. अब किसको सप्लाई किया. दिस डोमेस्टिक टेरिफ एरिया सप्लाइज टू अनादर डोमेस्टिक टेरिफ एरिया टू. That means different state. Can I say here it is interstate now? ये हो गया मेरा interstate. Now, ma'am, this domestic tariff area supplies to SEZ. ये किसको supply कर रहा है. Now this is supplying to SEZ. Ma'am, when it is supplying to SEZ. क्या ये इंटरस्टेट है. डेफिनेटली इंटरस्टेट तो है. नो इश्यू इन दैट. यस इट इज इंटरस्टेट बट एज पर द डेफिनेशन दिस इज व्हाट जीरो रेटेड सप्लाई. ये क्या है जीरो रेटेड सप्लाई. क्या ये बात समझ में आई अभी. सेकंड मैम दिस एसईजेड नाउ दिस एसईजेड सप्लाईज टू किसको. डोमेस्टिक टैरिफ एरिया को. ये भी तो हो सकता है वो भी तो सप्लाई करेगा वाइस वर्सा. Now, ma'am, when SEZ supplying to domestic tariff area, again it is what interstate. But is it a zero rated supply? It is not zero rated supply. क्या concept समझ में आया. Now, अभी और ma'am, suppose ये SEZ supplying to USA. ठीक है SEZ किसको सप्लाई कर रहा है यूएसए को. तो ये तो सिंपली नाउ SEZ सप्लाइंग टू आउटसाइड इंडिया. ये तो एक्सपोर्ट है होगा. अगर इफ डेफिनेशन ऑफ एक्सपोर्ट फुलफिल्ड वेदर ऑफ गुड्स और वेदर ऑफ सर्विस तो यस इट इज जीरो रेटेड. दैट मींस इफ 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 इसका मतलब है अगर SEZ डोमेस्टिक टैरिफ एरिया में देगा तब ये जीरो रेटेड नहीं है. बट अगर वो बकायदा आउटसाइड इंडिया ट्रांसफर करेगा तो यस इट इज जीरो रेटेड. एंड व्हाट इज जीरो रेटेड इज ऑटोमेटिकली व्हाट इंटरस्टेट. आर यू गेटिंग. नाउ एक और कर लेते हैं मैम. दिस यूएसए भी तो सेल कुछ दे सकता है ना यहाँ पे राइट. यूएसए इधर भी दे सकता है. यूएसए डोमेस्टिक टेरिफ एरिया में भी दे सकता है.
यस और नो? यस। तो कैन आई से कि इंपोर्ट फ्रॉम आउटसाइड इंडिया, इन एनी केस इंपोर्ट फ्रॉम आउटसाइड इंडिया, यहां भी इंटरस्टेट एंड यहां भी ये क्या है, इंटरस्टेट। मैम व्हाई इंटरस्टेट? रिमेंबर इफ यू इंपोर्ट सर्विस, आरसीएम का कॉन्सेप्ट, इफ यू इंपोर्ट गुड्स, कस्टम ड्यूटी, रिमेंबर? तो दोनों में है, तो ये सप्लाई इंटरस्टेट सप्लाई दोनों में आरसीएम का कॉन्सेप्ट एप्लीकेबल, बट एक में कस्टम के अकॉर्डिंग एप्लीकेबल और एक में जीएसटी के अकॉर्डिंग एप्लीकेबल। इफ इट इज इम्पोर्ट ऑफ सर्विस जीएसटी के अकॉर्डिंग है, और इफ इट इज इम्पोर्ट ऑफ गुड्स कस्टम चेक करोगे। आर यू गेटिंग द लॉजिक? इसको खुद से बनाओ अच्छे से, आई एम गिविंग यू टाइम, फिर से बनाओ सोच सोच के, कॉपी नहीं करना, खुद ही एक बार करके देखना, बना लो डीटीए एसईजेड एंड आउटसाइड इंडिया और खुद ही लेन देन करके देखो। मैं इसको हटा रही हूँ अभी के लिए, सिर्फ व्हाट यू हैव टू क्रिएट डीटीए एसईजेड एंड यूएसए। हटा दिया, 5-7 minutes आई एम गिविंग यू, ट्राई बाय योरसेल्फ, किसको क्या देना है तो क्या होगा। Raise your hands if done. जब हो जाए तो emoji में raise your hands. Actually, start reading that now from the PDF. ऑन टेलीग्राम अक्षय यस्टरडे किया था ना बांदर का पीडीएफ। हाँ जया समझ में आ गया?
Rajesh, you done? Yes, ma'am. Completed. So this was the basic thing about your zero rated supply, then your interstate supply. So that means, kya tha wo? Ek small definition interstate supply. वो इतनी छोटी सी डेफिनेशन इंटरस्टेट सप्लाई के लिए पहले व्हाट वी शुड अंडरस्टैंड व्हाट इज सप्लाई फिर वो सप्लाई को अंडरस्टैंड करने के लिए व्हाट इज गुड्स एंड सर्विस तो ही तो पता चलेगा अगर गुड्स एंड सर्विस है तो सप्लाई सप्लाई तो इंटरस्टेट सप्लाई और इंटरस्टेट सप्लाई तो माइट बी जीरो रेटेड सप्लाई एंड फॉर जीरो रेटेड सप्लाई शुड बी एक्सपोर्ट ऑफ गुड और एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस कितना लंबा लिंकेज है अरे गेटिंग ये कब स्टार्ट हुआ था पता है लिंकेज दिसंबर को कहाँ से स्टार्ट किया हमने 5th दिसंबर से अब खत्म हुआ है प्रॉपरली ये सप्लाई तुम्हारा अंडरस्टैंडिंग सो इट इज नॉट ओनली वन थिंग एंटायर सप्लाई की डेफिनेशन में प्लेस ऑफ सप्लाई का होना बहुत जरूरी था और अगर वो कंप्लीट नहीं हुआ तो अब मुझे बताओ कि हाउ कैन यू डू चैप्टर वाइज जीएसटी गलत नहीं हो रहा कि अगर तुम चैप्टर वाइज जीएसटी पढ़ रहे हो तो तुम्हें एक्चुअल जीएसटी पता कैसे चलेगा वेन यू विल गो प्रैक्टिकली प्रैक्टिकली चैप्टर वाइज पूछते हैं क्या कोई प्रैक्टिकली तुम्हें ये सब पता होना चाहिए अच्छा मुझे ये अप्लाई करना है ऐसे अप्लाई करना है एंड आईसीए का क्वेश्चन नंबर वन देयरफॉर इट इज टफ फॉर द स्टूडेंट क्योंकि वो लिंकेज पता ही नहीं है एंड आई एम नॉट सेइंग कि मैं बता दूं आई नो एवरी टीचर वुड बी टेलिंग द लिंकेज बट शायद तुम लोग जब रिवाइज करते हो तुम ऐसे नहीं करते होगे माइट बी पॉसिबल या फिर यू डू नॉट फोकस ऑन दैट वर्ड्स कि वो वर्ड कहाँ का लिंक होता है ठीक है नाउ सो वी हैव डन सप्लाई अब इन दिस डेफिनेशन ऑफ सप्लाई जितना हमने पूरा टाइप ऑफ सप्लाई किया कंपोजिट नेचर मिक्स्ड नेचर नाउ कैन आई से वी नीड अ रिविजन ऑफ दिस एंटायर सप्लाई अब क्लस्टरिंग के लिए एक रिविजन तो लगेगा और दैट विल टेक एटलीस्ट माइन वन एंड हाफ और टू आवर्स जो अपन ने इतने दिन में किया अब हम क्या कर सकते हैं सक्सेसफुली इन टू आवर्स वी कैन कंपाइल दैट रिविजन कर सकते ठीक है अब बेसिकली माई स्ट्रेटेजी ऑफ टीचिंग इज मैं इसीलिए पहले क्वेश्चन नहीं लेती बिकॉज यू शुड नो एवरी लिंकेज तब लाके मजा आता है कि हाँ भाई ये ऐसा है और ऐसे में क्वेश्चन करना चाहिए अब देखा जाए तो अगेन विद द प्लेस ऑफ सप्लाई एक चीज और उभर के आएगी अगेन विद सप्लाई एक और कॉन्सेप्ट निकल के आता है मैम आपने कहा था ना 3 months 1 year फ्रॉम द डेट ऑफ सप्लाई डेट ऑफ सप्लाई वो डेट ऑफ सप्लाई क्या होता है कब हम एलिजिबल हो जाते हैं कब हम लाइबल हो जाते हैं जीएसटी पे करने के लिए व्हेन इज द टाइम वी आर लाइबल टू पे जीएसटी कब है वो दिन जब यू विल से कि नाउ यू आर लाइबल टू पे जीएसटी तो लाइबल टू पे जीएसटी कौन सा कॉन्सेप्ट बताता है टाइम ऑफ सप्लाई मतलब वेदर अब कब मानोगे कि सप्लाई हो गया अंडरस्टैंड वाइजली राजेश जी आर यू हियर अंडरस्टैंड वाइजली When you will say yes, it is supply, वो बताएगा time of supply. पहले तो supply है या नहीं वो इतना check किया हमने अब वो supply है या वो supply नहीं है Comfortable with my Hindi ना आ रहा है ना समझ में Supply है whether it is supply or this is not a supply. पहले तो वो decide कर मैम done it is supply. Now supply is the taxable event of GST. Supply is what? Taxable event of GST and when supply is the taxable event of GST
when that taxable event actually happened. वो कब हुआ है taxable event? वो कौन बताएगा? Because when that taxable event happened, you are liable to pay GST. उस दिन तुम liable और GST pay करने के लिए. Getting? मैम liable to pay GST कौन बताता है? Time of supply. Another chapter that will link together is practically your time of supply. Is it a big chapter? One day chapter. एक्चुअली एक घंटे का चैप्टर भी नहीं बोल सकते उसको. दैट टाइम ऑफ सप्लाई का चार्ट आई विल बी प्रोवाइडिंग टू यू राइट नाउ. उसको याद करने के बाद आफ्टर लर्निंग जैसे प्लेस ऑफ सप्लाई खुद से करोगे ना, चार्ट बनाओगे, इसका भी खुद से याद करने के बाद आफ्टर लर्निंग मेक अ चार्ट एंड स्टिक टू द टेबल. इसे डेली रिवाइज कर लेना बिकॉज टाइम ऑफ सप्लाई टिल नाउ 95% का मेरा एक्सपीरियंस है. At the duration of your exam, exam में डेढ़ दिन में फिर तुम लर्न करोगे. Every time this happens, तो वो exam time पे एक घंटा लगाना भी worth it नहीं होता है. Time of supply is so small chapter कि वो अच्छे से याद होगा तो 10 minutes में you can revise. और अगर अच्छे से याद नहीं हो तो exam time पे एक घंटा बैठ के उसको याद कर दोगे. ठीक है? So may I prefer time of supply का clustering खत्म करके फिर we will move to the questions. तो टाइम ऑफ सप्लाई के भी क्वेश्चन होंगे, प्लेस ऑफ सप्लाई के भी क्वेश्चन होंगे. ठीक है? तो अभी आई डोंट थिंक यू से स्टार्ट, अभी तो स्टार्ट नहीं कर सकते. अब्दुल बहुत लंबा ब्रेक हो जाएगा अगर अभी मैंने छोड़ दिया तो. यस मैम. मैम इफ यू डोंट मैं कैन हैव ए नोट्स विद रिगार्डिंग द नॉर्मल गुड्स एंड द एक्सपोर्ट गुड्स. मैम ऐसे जैसे आपने लिंकेज किया है और जस्ट सिंपल नोट्स मिल सकते हैं. लिखने का है ना, रिविजन होने दो उसके लिए. एक बार रिविजन होने दो, देन एक बार मैं निकाल लूंगी, एक घंटे का टाइम निकाल के उसको पूरा डिक्टेट करके सब लिख लेंगे. बट प्लेस ऑफ सप्लाई नहीं लिखने वाले. नहीं नहीं, प्लेस ऑफ सप्लाई नहीं, जस्ट लिंकेज है मैम. ठीक है, इसको लिख लेंगे. मैं क्यों रुकी थी, क्योंकि रिफंड में फिर से आएगा, फिर से तुम्हारा वापस से फिर रिपीट होने वाला है सब कुछ. आई वॉज वेटिंग फॉर दैट चैप्टर. तुम्हें यहाँ लिखना है तो तुम लोग यहाँ लिखो, डिपेंड ऑन यू. बट रिविजन कर लेने दो उसके बाद. ठीक है, डन. तो अरे यार ये तो बहुत लंबा ब्रेक हो जाएगा. आप 8:10 अब्दुल सॉरी. हाँ जल्दी से जाओ, ब्रेकफास्ट करके आओ, 8:05 तक आ जाओ, बिकॉज बहुत लंबा ब्रेक हो जाएगा, मेरा आगे का भी स्केड्यूल बिगड़ता है. ठीक है, तो 8:05 पे वी विल मीट फॉर DT नाउ. ठीक है, चलो. एनी डाउट?